Hello students, you are most welcome to Sundariya School's e-learning platform. Today we are going to discuss about social science of class 7. So let's first talk about the book which is written by Shilpi Mittal and edited by Shravya Tayal, published by Myra Books. These are the following content which we have to study in our session. It includes three units, that is history, geography and civics. So let's start our first unit, first chapter, India in Medieval Period. It is a very interesting chapter we are going to study. So let's focus on it. It is difficult to say as to when the ancient period ended and when the medieval period began. 8th century AD is considered as the beginning of medieval period and 18th century AD as the end of it. Ancient period 8th century AD se shuru hota hai aur 18th century AD tak chalta hai. Medieval period history ke beech ke itihas ka part hai, jaisa ki aap sabhi jante hain ki history jo hai teen parts mein divided hai. एंशियंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री. तो हम मेडिवल हिस्ट्री पढ़ रहे हैं और मेडिवल हिस्ट्री का टाइम पीरियड है 8th सेंचुरी एडी से लेके 18th सेंचुरी एडी तक. मेडिवल हिस्ट्री इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, द अर्ली मेडिवल पीरियड बिटवीन 8th सेंचुरी एडी टू 12th सेंचुरी एडी. जो पहले का मेडिवल पीरियड है, जो प्रारंभिक मेडिवल पीरियड है, वो 8th सेंचुरी एडी से शुरू होता है और 12th सेंचुरी एडी तक जाता है. इट मींस ये 400 साल का इतिहास है. द लेटर मेडिवल पीरियड इट स्टार्ट्स फ्रॉम 13th सेंचुरी एडी टू 18th सेंचुरी एडी. ये 13th सेंचुरी एडी से शुरू होता है और 18th सेंचुरी एडी तक जाता है. इट मींस ये 500 साल का इतिहास है. इन दिस टाइम पीरियड वी स्टडी अबाउट दिल्ली सल्तनत, मुगल, राइज ऑफ मराठा, सिक्स, विजयनगर एम्पायर, ईटीसी. इन सब इस पीरियड में हम मराठाओं के बारे में, दिल्ली सल्तनत के बारे में, मुगल्स के बारे में, सिख के बारे में, जो सिख समुदाय है, विजयनगर एम्पायर, बदामी एम्पायर, बहुत सारी चीजों को पढ़ते हैं. वेरियस टर्म्स एंड नेम यूज्ड टू डिस्क्राइब द इंडियन सबकॉन्टिनेंट. अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि कौन कौन से नाम थे जो कि इंडियन सबकॉन्टिनेंट को बताते थे. जैसे कि पहला नाम है भारतवर्ष और द लैंड ऑफ भारत. सेकंड नेम जम्बू द्वीप. द थर्ड नेम इज हिंदुस्तान और द लैंड ऑफ हिंदू. फोर्थ वन इज आर्यावर्त और द लैंड ऑफ आर्यंस. नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द सोर्सेस ऑफ मेडिवल हिस्ट्री. देयर आर वेरियस सोर्सेस सच एज रिटन रिकॉर्ड्स, आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स and other records. In written record, it includes books and foreign accounts by the various writers and poets. In archaeological record, it is remaining part of palaces, forts, temples, mosques, etc. Other, it includes coin, inscription, painting, maps, etc. Chronologies and travelogues. Chronicle is a written record of event in the order that happened. जो चीजें हो चुकी हैं उनका एक proper order में लिखा हुआ इतिहास chronicles होता है. The travelers wrote the records event in travelogues. The famous Arab traveler Al-Biruni wrote Tarikh-e-Hind in 11th century. Travelers जो घुमक्कड़ लोग होते थे, वो जो घुमक्कड़ इतिहासकार होते थे, लेखक होते थे, वो घूम घूम के शहरों के बारे में, देशों के बारे में लिखा करते थे, जिसमें कि एक बहुत ही फेमस ट्रैवलर थे अल-बरूनी, जिन्होंने तारीख ए हिंद नाम की किताब लिखी थी और ये 11th सेंचुरी में इन्होंने लिखी थी. जियाउद्दीन बरानीज, ही इज अ ग्रेट राइटर. तारीख फिरोजशाही एंड मिनाज क्रॉनिकल्स आर गुड सोर्स टू स्टडी द मेडिवल इंडियन हिस्ट्री. कलहंस राजतरंगिनी इज अ परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ कोर्ट क्रॉनिकल्स विच टेल अबाउट द प्रॉपर हिस्ट्री ऑफ कश्मीर. नाउ लेट अस टॉक अबाउट लिटरेचर. इन लिटरेचर बाबर्स बाबरनामा, जहांगीर्स जहांगीरनामा,
Humayun's Humayunama. Abul Fazl is one of the nine gems of Akbar's court, written Akbarnama and Aine Akbari. Chandra Bardai, a great poet of King Prithviraj Chauhan, he written a book named Prithviraj Rasu. And if we talk about ancient buildings, so it includes temple like Khajuraho, Konark, etc., mosque like Jama Masjid, Moti Masjid, forts like Red Fort, Agra Fort, etc., pillars like Qutub Minar. Now let us talk about inscriptions. It include order of kings. Inscriptions are found on copper plate or rocks and pillar of temples, fort and palaces. Through these inscriptions, we have come to know about the nature and extent of empire of medieval period in India. The inscriptions also tell us about the art and architecture flourished under the rulers of the medieval period. Now we are going to discuss about coins. We can judge the economic condition of the empire if we found gold coin. It means the empire was very rich. And in the same way, silver coin means average economy and the copper coin means poor economy. इंडिया में सिल्वर और गोल्ड कॉइन होते थे, जिससे कि हमें ये पता चलता है कि जो इकोनॉमी थी इंडिया की तब, वो बहुत ही स्ट्रांग थी. ट्रेड और कॉमर्स दुनिया भर में होते थे, तभी उस इकोनॉमी से अट्रैक्ट होके ब्रिटिशर्स, पुर्तगालीज, फ्रेंच, ये सब इंडिया पे ट्रेड करने के लिए आए थे. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट न्यू सोशल ग्रुप्स. द राजपूत, द मराठास, द सिक्स, द जाट, कायस्थ emerges as new social group in this period. तो जो राजपूत, मराठा, सिख, ये सब नए नए ग्रुप के रूप में अपने आप को establish किए और मुगल्स के खिलाफ लड़ाइयां लड़े. अब हम आगे चलते हैं. emergence of regional culture and languages. regional culture and languages. intermixing of Islam and Hinduism results in new regional culture and languages. new lifestyle, ड्रेसिंग सेंस, वैरायटी इन फूड्स, वेरियस न्यू लैंग्वेजेस सच एज उर्दू, कश्मीरी, पंजाबी, मराठी, etc. वर इमर्ज्ड. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट इस्लाम एंड भक्त. सो इट हियर भक्त मीन्स द भक्ति मूवमेंट एंड इस्लाम मीन्स इस्लामिक मूवमेंट्स और द रिलीजियस मूवमेंट्स. सो अरब मर्चेंट ब्रॉट न्यू रिलीजन इस्लाम टू इंडिया. Islam has two divisions, that is Shia and Sunni. During this period, Hindu rulers built many temples. New Hindu deities such as Durga, Ram, Krishna, etc. were introduced. Arab merchants जब आए थे इंडिया में, तो वो एक नया religion Islam लेके आए, जिसको उनके राजाओं ने इंडिया पे follow करवाया, लोगों से कहा Islam accept करने के लिए. और जो Hindu rulers थे, इसके जवाब में नए नए टेम्पल्स बनवाए और भगवान राम, दुर्गा और कृष्ण जी की पूजा होने लगी. नाउ वी आर गोइंग टू कंक्लूड द टॉपिक. सो इन दिस वे वी हैव स्टडीड द जनरल हिस्ट्री ऑफ मेडिवल इंडिया, द इंट्रोडक्शन ऑफ इस्लाम टू इंडिया एंड एविडेंसेस विच हेल्प अस टू स्टडी द हिस्ट्री सच एज बुक्स, कॉइन्स, मोनूमेंट्स, etc. emergence of new social group like Rajput, Maratha, Sikh, Jat, etc. new languages like Urdu, Kashmiri, Punjabi, Marathi, new lifestyle, new dressing sense, new thoughts, new philosophy, many more things we have introduced, we come to know after the invasions of Islam to India. So this is all about द इस्लाम एंड द मेडिवल हिस्ट्री ऑफ इंडिया. तो इस तरीके से हमने सीखा इस चैप्टर में, मेडिवल हिस्ट्री इंडिया की जानी हमने, कि कैसे इस्लाम इंडिया में आया, इस्लाम इंडिया में आने की वजह से कैसे कैसे चेंजेस हुए, किन किन तरीकों से, किन किन एविडेंसेस से, किन किन स्रोतों के माध्यम से हमें इस्लाम का इतिहास पता चलता है, जैसे कि किताबों के माध्यम से, सिक्कों के माध्यम से, मोन्यूमेंट्स के माध्यम से, और बहुत सारी चीजें जो कि खुदाई के दौरान आर्कियोलॉजिस्ट को मिलती है. तो उससे हम लोग इस्लाम के और मेडिवल इंडिया की हिस्ट्री को पता करते हैं. आगे हमने सीखा कि
इस्लाम के इंट्रोडक्शन से, इस्लाम के आने की वजह से भारत में भी जो उसके प्रति जो है विद्रोह उत्पन्न हुआ, उनके राजाओं के पॉलिसीज की वजह से जो हिंदू राजाओं में विद्रोह उत्पन्न हुआ, तो उनकी वजह से मराठा, सिख, राजपूत और भी दूसरे सोशल ग्रुप्स आगे आए। और हमने सीखा कि कैसे नई लैंग्वेजेस, नए रहन सहन, नया तौर तरीका, नए ड्रेसिंग सेंस, ये सब हमने सीखे, नए थॉट्स आए, नई फिलॉसफी डेवलप हुई। तो इस तरीके से इंडिया में बहुत सारे चेंजेस हुए मेडिवल हिस्ट्री के टाइम में, मेडिवल पीरियड में, जो कि 8th सेंचुरी से लेके 18th सेंचुरी तक मानी जाती है। सो इन दिस वे वी हैव स्टडीड अबाउट द मेडिवल हिस्ट्री ऑफ इंडिया। टू डू सम एक्सरसाइजेस ऑफ द चैप्टर, सो फर्स्ट क्वेश्चन इज टेक द करेक्ट ऑप्शन। सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज द स्टडी ऑफ हिस्ट्री थ्रू द रिमेन्स ऑफ ह्यूमन लाइफ इज नोन एज, सो ऑप्शन इज बी आर्कियोलॉजी। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, राजतरंगिणी वॉज रिटन बाई, सो ऑप्शन इज बी कल्हण, कल्हण हैज रिटन द राजतरंगिणी। क्वेश्चन नंबर थ्री, हु रोट बाबरनामा, सो ऑप्शन ए बाबर इटसेल्फ। नाउ क्वेश्चन बी, फिल इन द ब्लैंक्स, टाइम शोज द चेंज इन आइडियाज एंड बिलीव्स। So the option is ideas and beliefs. Question number second, the word dash is derived from Latin word which means time in the middle. So answer is medieval. Medieval is the correct word which we have to fill in the second question. Are dash records of event in the sequence of order? So the option is written. We have to fill written. New Hindu deity were worshipped in dash. So option is medieval period. Question number fifth, Arab merchants brought the new religion dash to India. So answer is Islam. So now we are going to do true and false. So the first option is true. Second option is true. Third one is false. Fourth one is true and fifth one is true. So do these exercises in your homework, in your copy. I will check when the school will open.